क्या दोस्तों आपके भी फ़ोन की आवाज़ बहुत ही ज़्यादा कम है और दोस्तों आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हो चुकी हो, तो दोस्तों आप अपनी एक सेटिंग से आप अपने फ़ोन के अंदर फ़ोन की आवाज़ 500 गुना तक बढ़ा सकती हो। दोस्तों अभी मैं आपको लाइव प्रूफ यहाँ पर दिखा दूँ, यहाँ पर देख सकते हो जो मेरे फ़ोन की आवाज़ यहाँ पर मैं आपको टेस्ट करके दिखा दूँ। ये देख सकते हो मेरे फ़ोन की ये फुल आवाज़ है, यहाँ पर देख सकते हो। अब मैं यहाँ पर ये सेटिंग मात्र ऑन करूँगा, जो मेरे फ़ोन की आवाज़ देख सकते हो, ये वॉल्यूम बूस्ट ये वाली सेटिंग देख सकते हो। ये फ़ोन की आवाज़ है दोस्तों, देख सकते हो इतनी है। और एक सेटिंग ये ऑन करने से मेरी फ़ोन की आवाज़, तो दोस्तों इसी प्रकार क्या आप भी अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हो बहुत ही ज़्यादा दोस्तों, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि जोन सी मैं सेटिंग आपको बताने वाला हूँ वो 100% वर्किंग ट्रिक है दोस्तों। आपके हर फ़ोन में वर्क करेगी दोस्तों। आपके पास कोई सी भी डिवाइस हो और आपके फ़ोन में कितनी भी कम आवाज़ हो, वो हाई स्पीड में 500 गुना तक बढ़ा सकते हो दोस्तों। यहाँ पर लिमिट होती है दोस्तों, आप जितना चाहो उतना बढ़ा सकते हो दोस्तों। ये 100% वर्किंग ट्रिक है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, बस वीडियो शुरू से एंड तक देख लेना। बस ये सेटिंग आपको कैसे लानी है यहाँ पर देख सकते हो। अगर आप अपनी धीमी आवाज़ में सुनना चाहते हो तो इसको बंद कर देना। अगर आप लाउड स्पीकर में ज़्यादा आवाज़ चाहते हो कि मेरे फ़ोन में बहुत ही ज़्यादा आवाज़ दे, तो दोस्तों ये सेटिंग मात्र आपको ऑन करनी है। आपकी जो फ़ोन की आवाज़ है वो डीजे जैसी बजेगी। अभी आपको मैंने लाइव दिखा दिया, तो इसी प्रकार से आप वीडियो देखते रहें और जाने आपको कौन सी सेटिंग ये करनी है। दो सेटिंग मैं बताने वाला हूँ। एक अपने फ़ोन के अंदर सेटिंग करनी है, जो दूसरे नंबर की सेटिंग है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसी सेटिंग से दोस्तों आपकी जो फ़ोन की आवाज़ है वो बूस्ट होगी। उससे पहले मैं छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ, दोस्तों चैनल पर नए हो तो यहाँ से चैनल सब्सक्राइब कर लेना, घंटी को ऑल पर सेलेक्ट करके और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, तो बढ़ते हैं वीडियो की ओर। यहाँ पर आपको स्क्रीन पर आना है। यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपको अपनी सेटिंग्स पर जाना है दोस्तों। ये पहले नंबर की सेटिंग आपको अपने फ़ोन के अंदर सेटिंग होती है। सेटिंग कौन सी है, जो कि आपके फ़ोन के अंदर यहाँ पर नीचे मिल जाएगी। असेंबिलिटी के नाम से एक ऑप्शन होता है दोस्तों, देख सकते हो। ये सेटिंग आपको मिल सकती है एडवांस सेटिंग में। आपको अगर आपके यहाँ पर नहीं दिखती है, शो नहीं होती है, तो आपको एडवांस सेटिंग में जाना है, वहाँ पर मिल जाएगी असेंबिलिटी के नाम से। या फिर यहाँ से आप सर्च कर सकते हो असेंबिलिटी, ये सर्च वाला ऑप्शन होता है, तो यहाँ से भी आप इसको इजीली ढूंढ सकते हो। तो आपको कुल मिला के इसको ओपन करना है यहाँ पर। तो इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, अगर आपका MI रेडमी पोको का फ़ोन है तो दोस्तों ऊपर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। जो यहाँ पर ऑप्शन देख सकते हो, ये आपको साइड में ऊपर मिलेंगे ऑप्शन। तो अदरवाइज आपको यहाँ पर आना है। यहाँ पर आने के बाद अब दोस्तों आपको क्या करना है, ध्यान से देखना। एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर देख सकते हो, ये ऑप्शन आपके फ़ोन की स्पीकर के लिए ही होता है, ये हियरिंग एनहेंसमेंट। तो ये आपके स्पीकर के लिए होता है। जस्ट आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपको क्या करना है, मोनो ऑडियो प्ले द सेम साउंड आउट ऑफ बोथ स्पीकर, तो ये वाला ऑप्शन है, इसको ऑन कर देना है। यहाँ से ये ऑन कर दोगे तो ये आपको पहले नंबर की सेटिंग हो जाती है। ये तो पहले ही आपको ऑन करना है, जो कि मैंने ऑन कर दिया है, ये हो जाती है। अब दोस्तों मैं आपको लेके चलता हूँ जो दूसरे नंबर की सेटिंग है, वो कैसे आपकी जो फ़ोन की स्पीड को यानी कि फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, एक एप्लीकेशन होता है दोस्तों, जो कि आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद आपको इसको इस प्रकार से ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ये ऑप्शन मिलेगा बूस्टर वाला, दोस्तों देख सकते हो, बूस्टर के नाम से इसको ऑन कर देना है यहाँ से। अब मैक्सिमम जितनी आवाज़ यहाँ पर देख सकते हो, मैक्सिमम आप अपनी 500 गुना तक आवाज़ बढ़ा सकते हो। तो कुल मिला के आपको क्या करना है, अपने हिसाब से यहाँ पर सेट करना है। अगर आपके फ़ोन की आवाज़ कम आपको लगती है, 125 पर आपको सेट करना है। अगर फिर भी आपको कम लगती है तो आप यहाँ पर 150 तक सेलेक्ट कर सकते हो यहाँ पर दोस्तों, इस प्रकार से। अगर आपको फिर भी कम लगती है तो आप 175 तक सेलेक्ट कर सकते हो अपनी फ़ोन की आवाज़। तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी फ़ोन की आवाज़ है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगी, आप यकीन नहीं करोगे। सेटिंग जब ऑन करनी है आपको, ऑटो इनेबल बूस्ट ऑन ऐप स्टार्ट, ये दोनों सेटिंग दोस्तों आपको ऑन करनी है। और यहाँ से आप अपनी आवाज़ को सिलेक्ट करना है, जितनी आप अपनी आवाज़ को सिलेक्ट करना चाहते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, वापस आ जाना है यहाँ पर। उसके बाद ये सेटिंग आपको ऊपर मिल जाएगी, यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ से आप इसको बंद कर सकते हो और ऑन भी यहाँ से कर सकते हो, इस प्रकार से यहाँ से ये ऑन हो जाएगी। अब मैं दोस्तों लेके चलता हूँ, जो म्यूजिक है मैं प्ले आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ से जो म्यूजिक है, ये म्यूजिक मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। पहले मैं इसको बंद करता हूँ, यहाँ पर आपके सामने दोस्तों देख सकते हो, जो आपके सामने मैं प्ले इसको बंद करता हूँ। ये ऑप्शन आपको पहले बंद करना है यहाँ से, इस प्रकार से दोस्तों।
ये मैंने जो ऑप्शन है यहाँ से बंद कर देता हूँ। ये बंद कर दिया। अब मैं लेके चलता हूँ यहाँ पर म्यूजिक, आपको प्ले करके दिखाता हूँ। यहाँ पर ये मेरी फ़ोन की आवाज़ है दोस्तों, देख सकते हो ये मेरी फ़ोन की आवाज़ है। अब दोस्तों मैं ये ऑप्शन ऑन करता हूँ, देख सकते हो। तो सुन लिया दोस्तों, एक ऑप्शन से जो आपकी फ़ोन की आवाज़ है वो 500 गुना तक बढ़ जाती है। तो इस प्रकार से आप इसको यूज कर सकते हो। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन कौन सा है, ये एप्लीकेशन का नाम क्या है, यहाँ पर आप पढ़ दोस्तों। ये प्ले स्टोर पर इतना आप डालोगे सुपर वॉल्यूम बूस्टर, ये ध्यान से देख लो, सुपर वॉल्यूम बूस्टर इतना सर्च करोगे प्ले स्टोर के अंदर तो इजीली ये आ जाएगा। ये प्लस प्लस करके जान लो, तो ये एप्लीकेशन है। तो जाइए और डाउनलोड कीजिए, अपनी फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाइए। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।